फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज का वीडियो है हमारा इस LG का डबल डोर रेफ्रिजरेटर के ऊपर है। और आज हम इस डबल डोर में सब ज़ीरो देख सकते हैं। इसका मॉडल है SZ7524P। ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाता है, ऑनलाइन भी मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा इसका। और इसके साथ में हमें किताब भी मिलती है। इसमें कई तरह के सेटिंग्स होते हैं, आप ये पढ़ के भी कर सकते हैं सेटिंग्स। और इसका अगर आपको एक किताब आपके पास नहीं है, गुम गया है, तो मैं वीडियो के लिंक में PDF फाइल का डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, जो हर चीज़ आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा सेटिंग्स का इसके बारे में। तो इस वीडियो का बनाने का कारण मेन क्या था, कई बार क्या होता है कि ऐसे फ्रिजों में मदरबोर्ड्स होते हैं और वो ख़राब हो जाते हैं और रिपेयर नहीं हो पाते हैं। तो मिलता, और फ्रिज पुराना हो जाता है तो आपको मिलता नहीं है वो मदरबोर्ड, काफ़ी दिक्कत होती है। तो उसके बदले आप, जैसे मैंने बताया था, ये सब ज़ीरो ये मॉडल आप लगा सकते हैं। ये सब ज़ीरो इंडस्ट्रियल में काफ़ी यूज़ होता है, डीप फ्रीजर्स में, होटल्स में, चिलर्स प्लांट में। और इसको भी हम इस फ्रिज में लगा सकते हैं। तो हम इसे आज इसमें फिट करेंगे। एक्चुअली ये LG में तो ये नॉर्मल टाइमर वाला है, हम वो नॉर्मल टाइमर सब हटा के ये लगाएंगे। और इसमें आज काफ़ी अच्छी कूलिंग भी आती है। और इसे कैसे फिट करना है आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। वीडियो के साथ में बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट इस सब ज़ीरो की वायरिंग समझ लेते हैं, किस तरह से आपको वायरिंग करना है। फ़ैन का वायर, कंप्रेसर का वायर, डिफ्रॉस्ट का वायर कैसा होगी इसमें, तो मैं आपको बताऊंगा। ये थोड़ा पुराना है, नए में आपको क्लियर दिखेगा पूरा। चलिए तो मैं आपको बताता हूँ पहले वायरिंग किस तरह से होती है। तो चलिए देख लेते हैं इसके वायरिंग डिटेल्स। दे सकते हैं, ये थोड़ा पुराना है मेरे पास, तो यहाँ क्लियर नहीं है। तो मैं आपको बताऊंगा किस तरह से इसका वायरिंग करना है। मेरे पास एक पेपर है, और जब भी आप ये नया खरीदते हैं तो इसके साथ में आपको सब कुछ मिलता है, इसका बुकलेट सब मिलेगा। और मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूंगा, इसका वायरिंग डायग्राम और सेटिंग्स का पूरा PDF फाइल का, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं वायरिंग डिटेल बताता हूँ आपका। मेरे पास पेपर है, तो ये देखें इसमें नंबर रहते हैं, मैं पीछे कर लेता हूँ। तो इसमें आएगा 1 2 नंबर, जैसे इसमें देख सकते हैं। इसमें 1 2 नंबर सब ये सब डिट्टो है। तो ये बगल में रख देता हूँ। 1 2 में आपको आएगा न्यूट्रल फेस, और 3 में आएगा जो रूम का टेम्परेचर सेंसर रहेगा, जो इस तरह का रहेगा। एक वायर कहीं भी, इसमें 2 वायर होते हैं, इस तरह कोई भी वायर लगा सकते हैं। इसमें माइनस प्लस कुछ होता नहीं। तो रूम सेंसर का जो रहेगा ये यहाँ पे 3 पे लगेगा। और जो कॉइल सेंसर रहेगा जो अंदर रहेगा, एवापोरेटर पे आएगा जो सेंसर, वो 5 नंबर पे लगेगा। और ये बीच में दोनों वायर का जो 4 वायर रहेंगे टोटल। तो इस तरह से आपको लूप बनाना है। इस तरह दोनों को शॉर्ट कर देना है, एक वायर रूम का, एक कॉइल सेंसर का, इस तरह से। ये नंबर आपका 4 पे आएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट आएगा ये बज़र, इस तरह देख सकते हैं बज़र। ये हाई टेम्परेचर एंड लो टेम्परेचर पे बीप देगा, वार्निंग देगा आपको। और इसका जो है माइनस प्लस है, ये माइनस प्लस की तरह लगाना है, लाल वायर प्लस पे और ब्लू वायर माइनस पे। तो आगे चलते हैं, कंप्रेसर का उसमें चलते हैं। 9 नंबर है NO, नॉर्मली ओपन। तो ऑन होगा तो नॉर्मल क्लोज हो जाएगा। ये 9 नंबर पे आपको कंप्रेसर का वायर लगाना है। और ये बगल वाला छोड़ देना है, इसकी ज़रूरत नहीं। और जो रहेगा अंदर आपका फ़ैन, फ्रिज का फ़ैन 10 नंबर पे देना है। और जो डिफ्रॉस्ट हीटर रहेगा आपका, वो 12 नंबर पे आपका आएगा, देख सकते हैं। ये लिखा हीटर, ये सिंबल दिया है हीटर का। और 11 नंबर पे आपको ये कॉमन है। इसका मतलब ये सप्लाई आप यहाँ से फ़ैन पे भी जाएगा, कंप्रेसर भी जाएगा और डिफ्रॉस्ट हीटर पे जाएगा। तो इसका आपको एक लूप लेना है यहाँ से। ये फर्स्ट नंबर पे फेस रहेगा, ये देख सकते हैं। ये सीधा आएगा, ये कॉमन पे जाएगा फेस आपका। न्यूट्रल नहीं आएगा, यहाँ इधर कहीं नहीं आएगा, सिर्फ न्यूट्रल 2 नंबर पे आएगा। वो जो है ये इसको स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। बाकी न्यूट्रल पूरे डायरेक्ट जाएंगे
कंप्रेसर पे, फ़ैन पे, डिफ्रॉस्ट हीटर पे। ठीक है, तो ये देख लीजिए डायग्राम। तो इसमें मैंने ऑलरेडी लूप करके रखा है फेस से 11 नंबर पे। तो चलिए इसका वायरिंग शुरू करते हैं। देख सकते हैं ये फ्रिज का नीचे वाला कंपार्टमेंट है। हमने एक छोटा छेद किया है आर पार बैक साइड में। ये रूम टेम्परेचर कंट्रोलर है। ये जो देख सकते हैं ढक्कन है ना, इसका जो कैप है, ये बल्ब होल्डर का जो कैप यहाँ पे आएगा, उस पर हमने एल्यूमिनियम टेप से चिपका दिया है। इसके बाद में हम फिट कर देंगे। तो ये रूम टेम्परेचर यहाँ से लगाना पड़ेगा आपको, कहीं भी लगा सकते हैं आप, प्रोविज़न देख के, बल्ब के पास मत लगाइए। और ये थर्मास्टेट ये डमी हो जाएगा, इसका कनेक्शन निकल जाएगा। जो भी सब कुछ यही कंट्रोल करेगा ये सेंसर। तो ऊपर ले जाता हूँ आपको डीप फ्रीज़र में। ये कॉयल है, एवेपोरेटर कॉयल, और इसमें भी हमने छोटा छेद किया है और पीछे लेके चले गए इसका रूम, ये रूम नहीं, ये कॉयल सेंसर। ये कॉयल सेंसर इधर है और इसे हमें इसके बीच में फंसाना है। ये कॉयल का जो रहेगा टेम्परेचर वो सब ज़ीरो को बताएगा। ये अंदर फंसा देंगे। इसका भी हम लोग पीछे लेके चले गए हैं। और ये देख सकते हैं बायोमेट्रिक है ये। आप इसको भी स्किप कर सकते हैं अगर आपको वायरिंग में तकलीफ़ हो रही है, ये किस तरह से कनेक्ट करना है इसमें, तो आप ये हटा भी सकते हैं। अगर आपको वायरिंग अच्छा समझ में आ गया इसका, तो आप ये बायोमेटल और थर्मल फ्यूज़ दोनों भी आप उसमें कनेक्ट कर सकते हैं, डबल सेफ्टी। ऐसा तो इसमें तो ऐसा तो इसमें काफ़ी सेफ्टी होती है ये सब ज़ीरो में। उसको ज़रूरत नहीं पड़ता है, बायोमेट्रिक ये सब ज़रूरत नहीं पड़ता है। वो सब कंट्रोल कर लेता है उसका टेम्परेचर से, एट ऑटो डिफ्रॉस्टिंग सब कुछ उसमें होता है। तो आप ये लगाओगे तो डबल सेफ्टी हो जाएगा। तो चलिए वायरिंग करते हैं पीछे। मैं पीछे फिट करूँगा सब ज़ीरो को। तो जो है रूम सेंसर और एवेपोरेटर सेंटर सेंसर जो पीछे आ गए हैं, ये एल्यूमिनियम टेप से हमने चिपका के नीचे तक आ गए हैं। तो वायरिंग पूरा हमने फाइंड आउट कर लिया है, फ़ैन का, कंप्रेसर का, अंदर डिफ्रॉस्ट हीटर का। तो आप इस तरह से फ्रिज के पीछे जो वायरिंग का डायग्राम होता है, आप वहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं कलर कोड के साथ में सब कुछ। उसी तरह से आपको वायरिंग करना है। और हमने इसमें बायोमेटल और थर्मल फ्यूज़ भी लगाया है, उसका भी कनेक्शन दिया है। तो मैं सब ज़ीरो इसके नीचे लगाऊंगा यहाँ पे इस तरह से क्लैंप के साथ में। तो पहले वायरिंग करना शुरू करेंगे। तो 1 नंबर पे ये न्यूट्रल लगेंगे, देख सकते हैं ये न्यूट्रल यहाँ पे हमने जंक्शन बनाया है पूरा। एक न्यूट्रल कंप्रेसर पे जा रहा है, एक फ़ैन मोटर पे जा रहा है और एक डिफ्रॉस्ट हीटर पे जा रहा है, देख सकते हैं। ये फर्स्ट नंबर पे लग गया है। सेकंड नंबर पे फेस लगेंगे, ये पावर कॉर्ड का ये फेस देख सकते हैं। एक फेस अंदर बल्ब के लिए जा रहा है, डोर स्विच पे, बल्ब का स्विच पे। और एक लूप है जो कॉमन पे आपको बताया था, 11 नंबर पे फेस पे एक लूप लगेगा। तो आप इसी तरह से वायरिंग कर सकते हैं, इसमें हम बता नहीं सकते हैं, तो आप खुद ही ट्रेस करना पड़ेगा आपको हर चीज़ का, डिफ्रॉस्ट का, फ़ैन का, सब कुछ। तो 2 नंबर लग गया है और ये लूप 11 नंबर पे लगा देंगे फेस का, 11 नंबर पे। अब हम दूसरा वायर लगेंगे, तीसरा वायर, 2 लग गए हैं। कंप्रेसर का लगाएंगे। अब कंप्रेसर का वायर लगेंगे, ये ऑरेंज हमने बनाया है, इसी तरह कंप्रेसर पे जा रहा है, इधर पीटीसी पे।
का लगाएंगे, ये पिंक कलर का वायर जो हीटर पे जा रहा है। हीटर का रहेगा 12 नंबर। नेक्स्ट है फैन का। फैन का लगाएंगे अभी 10 नंबर पे, अंदर का फैन डीप फ्रीज़र का। कंप्रेसर हो गया है, फैन हो गया है, डिफ्रॉस्ट हो गया है, सब कुछ हो गया। अब सिर्फ कॉइल सेंसर रह गया। तो अभी ये रूम सेंसर का लगेंगे। रूम सेंसर वाला वायर ये है, ये 3 नंबर पे आएगा। और 4 नंबर पे रूम एंड एवेपोरेटर सेंसर का दोनों का कॉमन वायर, दोनों जो मिला के 4 नंबर पे लगेंगे। ये 4 नंबर पे लगेंगे दोनों का, रूम एंड कॉइल सेंसर दोनों कॉमन, दोनों वायर मिलाना है। माइनस प्लस ऐसा कुछ नहीं होता है इसमें। पाँच नंबर पे कॉइल सेंसर। ये सब ज़ीरो काफ़ी परफेक्टली काम करता है। टेम्परेचर भी बहुत अच्छा आता है फ्रिज में। और इसमें कई सेटिंग्स होते हैं, वो मैं सेटिंग्स आगे बताऊंगा आपको। हो गए। और अब हम इसमें बज़र लगाएंगे। बज़र आएगा 5 और 6 में, सॉरी 6 और 7 में, 6 में प्लस और 7 में माइनस। ये बज़र लगा रहे हैं 6 और 7, 6 में प्लस और 7 में माइनस, ब्लू कलर का। ये हाई टेम्परेचर, मतलब जैसा कभी आपका कंप्रेसर बंद हो जाता है या काम करना, कुछ भी पीटीसी ख़राब हो जाता है, कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता, टेम्परेचर नहीं आता है अंदर, तो ये बज़र आपको अलार्म देता है कि आपका फ्रिज में कुछ प्रॉब्लम है, आपको अटेंशन करता है। और लो टेम्परेचर में भी करता है, जैसा आपने एक सर्टेन टेम्परेचर पे इसे सेट किया और उससे नीचे चलेगा टेम्परेचर, तभी भी ये बज़र देता है। तो पूरे कनेक्शन हो गए हैं। इसे हम ऊपर फिट कर देंगे, ये बेस पे यहाँ पे फिट करेंगे। तो एक क्लैंप की मदद से हम ये फिट करेंगे। ये जो मॉडल है इसमें दूसरे कंपनी के भी कई आते हैं, चाइनीज़ भी आते हैं और डिक्सिल कंपनी का भी आता है। तो बहुत से कंपनी आते हैं, अभी याद नहीं आ रहा है। मैं फिर आपको सर्च करके उसका पूरों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये मॉडल में जो सूटेबल होते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करके लिंक चेक कर सकते हैं। जो भी आपको सस्ता लगे वो आप ले सकते हैं। चाइना का भी मिलता है, वो थोड़ा कम रेट का भी होता है, आप वो भी लगा सकते हैं। इसमें कोई टेंशन होता नहीं, एवरीथिंग सब कुछ आपको वायरिंग एवरीथिंग सब कुछ रहता है उसमें। हर स्टेप बाय आप इजीली कर सकते हैं। सिर्फ आपको वायरिंग फाइंड आउट करना है। तो ये फिट हो चुका है, तो एक बार ट्रायल रन करेंगे, बाद में ड्रेसिंग कर देंगे वायर्स का पूरा। फिट हो चुका है, ये हमने क्लैंप की मदद से यहाँ से फिट कर दिया है। ये बज़र भी साइड में लगा दिया है, वायरिंग पूरा ड्रेसिंग हो गया है। तो एक बार चालू करते हैं। इसमें कई तरह के इंडिकेटर्स हैं, देख सकते हैं। इंडिकेटर मैं बताऊंगा आपको, तो ऑन करिए एक बार। ये सही है, पर ये डिस्को कर रहा है, कैमरा कैच नहीं कर रहा है। एक बार ब्राइटनेस कम करते हैं। हाँ, अब सेट हो गया है कैमरा, ठीक है। तो 26.2 हमारा जो नीचे का फ्रीज़र, नीचे रेफ्रिजरेटर का जो कंपार्टमेंट है उसका टेम्परेचर है। जो सबसे ऊपर ब्लिंक कर रहा है, ये 3 मिनट्स के बाद ऑन होगा कंप्रेसर। मैं थोड़ा जूम करके बताता हूँ आपको। ये कंप्रेसर ब्लिंकिंग है, 3 मिनट्स के बाद ये फिर पूरा
रुक जाएगा। जो इसके नीचे वाला है इंडिकेटर, इसके बगल में एलईडी रहेगा, ये डिफ्रॉस्ट इंडिकेटर है। और ये जो नीचे ही फ़ैन का इंडिकेटर है, जो अंदर फ़ैन घूमता है। तो फ़ैन भी अभी स्टॉप है। तो 3 मिनट का कंप्रेस स्टार्ट होगा, तो मैं फिर पॉज करता हूँ वीडियो। ठीक है, फ़ैन का इंडिकेटर बंद हो चुका है। पहले कंप्रेसर शुरू होगा शायद अभी 3 मिनट के बाद। तो मैं थोड़ा देर रुकता हूँ। ये पूरा फिटिंग हो चुका है। ये सेंसर भी रूम टेम्परेचर का और भी सब फिट हो चुका है। कंप्रेसर शुरू हो चुका है। जो 26 डिग्री है वो अंदर का नीचे का टेम्परेचर है। अब ऊपर का एक एरो बटन दबाने से आपको कॉइल सेंसर बताएगा, कॉइल का टेम्परेचर बताएगा। कॉइल का 24 है, फिर छोड़ने से फिर नीचे का बताएगा, नीचे कंपार्टमेंट का टेम्परेचर। और अभी ये फ़ैन इसका शुरू नहीं हुआ है। इसमें ऑप्शन होता है, जब -10 डिग्री या 5 डिग्री जिस तरह से आप सेट करेंगे उस तरह अगर एवापोरेटर में जब टेम्परेचर आएगा तभी फ़ैन ऑन होगा। अभी फ़ैन ऑफ है अंदर का। जब ये -10 डिग्री मतलब डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है -8 और 10 डिग्रीज पे, तब अंदर फ़ैन शुरू होगा। ये देखिए अंदर टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है। जैसा माइनस होगा तो फिर अंदर का फ़ैन शुरू होगा। और जैसा कि 0 डिग्रीज के करीब जब टेम्परेचर जाएगा तो फ़ैन बंद हो जाएगा अंदर का। फिर माइनस में जाएगा तो फिर फ़ैन। तो फ़ैन इसमें ये मॉडल्स में सब ज़ीरो में फ़ैन ऑन ऑफ होता रहता है। जो बेसिक टाइमर वाला है तो उसमें हमेशा फ़ैन चालू रहता है। इसमें क्या होता है, आपको परफेक्ट कूलिंग आता है, फ़ैन बीच में रुक जाता है तो कूलिंग बराबर बनी रहती है, काफ़ी अच्छी कूलिंग आती है। मैंने कई फ्रिजों में लगाया हुआ है ये सब ज़ीरो, तो आप लगा सकते हैं इस तरह से। अगर आपके पास मदरबोर्ड नहीं मिल रहा है तो आप ये सब ज़ीरो लगा सकते हैं। तो अगर आप टाइमर भी हटा के ये लगाना चाह रहे हैं तो ये भी लगा सकते हैं आप। और मैंने और एक वीडियो भी बनाया है कि जिसमें मदरबोर्ड था वो ख़राब हो गया है, वो नहीं मिल रहा, तो मैंने इसको बेसिक टाइमर पे भी इसको बना के बताया है। ऊपर आई बटन में आप देख सकते हैं उसका लिंक, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि मैंने मदरबोर्ड हटा के बेसिक टाइमर में उसे कैसे चेंज किया है। तो अब मैं फिर कॉइल का टेम्परेचर देखता हूँ। 0 हो गया है, माइनस में जा रहा है स्लोली। इसमें कई पैरामीटर, आप जैसे आप मैं नीचे का टेम्परेचर, ये सेट बटन दबाना है। ये नीचे का मैंने 4 डिग्री पे सेट करके रखा है नीचे का। फोर डिग्री पे लगा सकते हैं, 4, 5, 6 जैसा आपकी मर्जी हो। नीचे आपको कूलिंग कैसा आना है उस तरह से। तो अभी फ़ैन शुरू हो गया, देखिए ये नीचे इंडिकेटर आ गया है और मैं अंदर का टेम्परेचर ठीक है 0.9 पे शुरू हो रहा है। अंदर अभी -10 -1 के करीब होगा। ये काफ़ी अच्छा फंक्शन करता है। और इसमें डिफ्रॉस्ट टाइमर एवरी 8 आवर्स पे डिफ्रॉस्ट करेगा। और जैसा एवेलेबल का टेम्परेचर 2 डिग्री चले जाएगा तो आपका डिफ्रॉस्टेटर बंद हो जाएगा। इसमें कई फंक्शंस हैं। आप उसके साथ में जो एक बुकलेट मिलता है, इसमें हर चीज़ सेटिंग्स करने का रहता है। अगर आप थोड़ा बहुत नॉलेज है तो आप सेट कर सकते हैं, नहीं तो आप फैक्ट्री सेटिंग से इसे भी चला सकते हैं। सिर्फ आपको ये ध्यान देना है कि नीचे का टेम्परेचर आपको किस तरह रखना है, बस। ठीक है ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। और वीडियो पसंद आए तो शेयर करें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो को लाइक करना मत